रातों में रोने से बेहतर सुबह उठकर दौड़ना है। कि रातों में रोने से बेहतर सुबह उठकर दौड़ना है। बाहों में सोने से बेहतर घमंड इश्क का तोड़ना है। सूरज जिसे जलने लगे तू वो परवाना बन सकता है। अगर इश्क वतन से हो तो तू भी दीवाना बन सकता है। कि अगर इश्क वतन से हो तो तू भी दीवाना बन सकता है। तेरे भी चीते पर लोग फूल चढ़ाने आएंगे। लड़कियां लाल दुपट्टा लेकर तुझे उठाने आएंगे। कि लड़कियां लाल दुपट्टा लेकर तुझे उठाने आएंगे। कि देखना कि सामने बुजुर्ग बैठे हैं और बुजुर्गों को भगवान के नाम थोड़ा ज़्यादा ही याद रहता है। तो देखना कि चार पंक्तियाँ है कि हे माधव हे पुरुषोत्तम हे श्रीधर हे दामोदर। कि हे माधव हे पुरुषोत्तम हे श्रीधर हे दामोदर। इस मिट्टी की फिजाओं में फिर से तुम हुनकार भरो। धर्म युद्ध के खातिर फिर से मानव का अवतार धरो। कि धर्म युद्ध के खातिर फिर से मानव का अवतार धरो। ये नीलकंठ है गंगाधर है भोलेनाथ है त्रिलोचन। कि हे नीलकंठ है गंगाधर है भोलेनाथ है त्रिलोचन। इस जगत के कल्याण के खातिर अपना तीजा नेत्र खोलो। हे भारत माँ के बेटे तुम जय जय हिंदुस्तान बोलो। हे भारत माँ के बेटे तुम जय जय हिंदुस्तान बोलो। एक देखना कि आखिरी वीरज की कविता लेकर मैं अपना जगह लिखूंगा कि इस मिट्टी को फिर से मैं लहू पिलाने आया हूँ। कि इस मिट्टी को फिर से मैं लहू पिलाने आया हूँ। सो चुके हैं युवा जो मैं उन्हें जगाने आया हूँ। एक पंक्ति बताता हूँ कि मैं पीओके होता है जो पाकिस्तान ने हमारा कश्मीर जो है कश्मीर का हिस्सा जो हड़प लिया है उसके लिए मैंने पीओके का शब्द यूज किया है कि इस मिट्टी को फिर से मैं रक्त चढ़ाने आया हूँ। सो चुके हैं युवा जो मैं उन्हें जगाने आया हूँ। बहुत लिखा प्यार अब तलवार लिखने की तैयारी है। पीओके के चौराहे पर अब हिंदुस्तान लिखने की बारी है। कि पीओके के चौराहे पर अब हिंदुस्तान लिखने की बारी है। कि आखिर कब तक सहिष्णु बन सर कटाते हम रहेंगे। माओ के आंखों में कब तक बेटे खोने के डर रहेंगे। इससे बेहतर होगा कि हम जंग का ऐलान कर दे। महाभारत सा लाहौर और हल्दी घाटी सा गलवान कर दे। कि महाभारत सा लाहौर और हल्दी घाटी सा गलवान कर दे। तो क्या करना होगा कि राम को पूजने वाले तुम्हें राम सा अटल बनना होगा। श्याम की बांसुरी में तुझे चक्र का गूंज भरना होगा। कि राम को पूजने वाले तुम्हें राम सा अटल बनना होगा। श्याम की बांसुरी में तुझे चक्र का गूंज भरना होगा। बारूदी राहों पर तुम्हें चेतक बनकर निकलना होगा। राणा सा तलवार लेकर बेखौफ तुझे अब लड़ना होगा। कि राणा सा तलवार लेकर बेखौफ तुझे अब लड़ना होगा। कि दुश्मन भी तेरे चरण छुए ऐसा जोश दिखा जवानी में। कि दुश्मन भी तेरे चरण छुए ऐसा जोश दिखा जवानी में। अगर काले बादल बन रहे हैं दुश्मन के नौकरशाही तो तू भी भारत का बेटा है आग लगा दे पानी में। कि तू भी भारत का बेटा है आग लगा दे पानी में। कि इन रातों को समझा बुझाकर घर अपने भेज दे तू। जुगनू तेरे साथ लड़ेंगे ये संदेश भेज दे तू। कि अगर सूरज आए खिलाफ तुम्हारे तो उसको भी न छोड़ना तू। चीनियों को पानी में घोल घोल कर वंदे मातरम बोलना। कि चीनियों को पानी में घोल घोल कर वंदे मातरम बोलना। एक दो शेर है कि देखना कि चौराहे पर गुलाबों का दुकान होना चाहिए। कि चौराहे पर गुलाबों का दुकान होना चाहिए। इश्क में कलाई पर महबूब का नाम होना चाहिए। कि चौराहे पर गुलाबों का दुकान होना चाहिए। इश्क में कलाई पर महबूब का नाम होना चाहिए। जब भी कोई हिमाकत करे इस मिट्टी पर नजर गराने की। कि जब भी कोई हिमाकत करे इस मिट्टी पर नजर गराने की उसकी आंखों में भी लिखा हिंदुस्तान होना चाहिए। उसके आंखों में भी लिखा हिंदुस्तान होना चाहिए। कि एक दो लाइनर है कि मेरे मरने के बाद मेरे कब्र पर तिरंगा रख देना। कब्र मतलब जहाँ आदमी फूका जाता है। कि मेरे मरने के बाद मेरे कब्र पर तिरंगा रख देना। जो भी रोना चाहे मेरे जनाजे में उसके आंखों में गंगा रख देना। एक कविता लिखी थी ये टाइम था 2020 का जब मैं नया नया लिखता था। तो 1962 या 63 के आसपास चाइना से हमारी युद्ध हुई थी जिसमें 120 जवानों ने हमारे 120 जवानों ने 1320 चाइनीज़ को मारा था। 120 जवानों ने 1320 चाइनीज़ को मारा था। तो उन्हीं के ऊपर एक कविता लिखी थी मैंने कि है अमर कथा उन वीरों की जिनको तुम शायद भूल गए। बर्फीली वादियों में भी मरकर जो खुद को जिंदा छोड़ गए। कि है अमर कथा उन वीरों की जिनको तुम शायद भूल गए। बर्फीली वादियों में भी मरकर
जो खुद को जिंदा छोड़ गए है ये स्वर्ग था उन वीरों की जिनको यमराज ने खुद ही पूजा था। कैसे हरूं मैं तेरी सांसें, खुद वीरों से ही पूछा था कि है ये स्वर्ग था उन वीरों की जिनको यमराज ने खुद ही पूजा था। कैसे हरूं मैं तेरी सांसें, खुद वीरों से ही पूछा था कि खुद वीरों से ही पूछा था कि सांसों की हवाएं भी जमकर जब बर्फ बनी, कि सांसों की हवाएं भी जमकर जब बर्फ बनी, माँ की दी हुई धड़कन से वीरों ने फिर युद्ध लड़ी, कि माँ की दी हुई धड़कन से वीरों ने फिर युद्ध लड़ी, कि राखी के बंधन को खोलकर जब पर्वत को सौंपा था, कि राखी के बंधन को खोलकर पर्वत को जब सौंपा था, पर्वत भी नतमस्तक होकर उनके चरणों को छुआ था, कि अपने सिंदूर का दान करके जो पल पल जो मुस्काई थी, कोख में पल रहे बेटे को भी फौज में भेजने की कसम खाई, कि कोख में पल रहे बेटे को फौज में भेजने की कसम खाई थी, कि रेजांगला की युद्ध भूमि जिसमें अहीरों ने प्राण गंवाई थी, भूल गए उनको ही तुम जिसने भारत माँ की लाज बचाई थी, कि रेजांगला की युद्ध भूमि जिसमें अहीरों ने प्राण गंवाई थी, भूल गए उनको ही तुम जिसने भारत माँ की लाज बचाई थी, कि संसार के सारे बंधन को तोड़कर जिसने भारत माँ से नाता जोड़ लिया, स्वर समर्पण अपना करके जिसने रणभूमि को जीत लिया, कि हथियारों ने जब साथ छोड़ा तब अहिर बुद्धि लगाई थी, कि हथियारों ने जब साथ छोड़ा, अगली लाइन पे तालियां देना, कि हथियारों ने जब साथ छोड़ा तब अहिर बुद्धि लगाई थी, पटक पटक के मारा चीनी को उनकी नानी याद दिलवाई थी, पटक पटक के मारा चीनी को उनकी नानी याद दिलवाई थी, कि वतन के खातिर लड़ गए जो गोलों और बारूदों से, कि वतन के खातिर लड़ गए जो गोलों और बारूदों से, राजनेताओं ने उनकी कोर्ट मार्शल करवाने को ठानी थी, कि चीनी सैनिकों ने हाथ उठाकर उनको जब सलाम किया, यादवों ने फिर से भारत माँ के आंचल को आबाद किया, कि यादवों ने फिर से भारत माँ के आंचल को आबाद किया, कि ये मेरे वतन के लोगों जरा फिर याद करो कुर्बानी हो, सरहद पर मरने वाला हर एक वीर था अहिर हिंदुस्तानी हो। थैंक यू।